अस्सलाम वालेकुम। खांसी का इलाज क्या है? पानी में, नीम गर्म पानी में आप छोटी मक्खी का शहद मिलाकर पी लें तो इंशाल्लाह खांसी दूर हो जाएगी। यानी कि छोटी मक्खी का शहद अगर आप पानी में मिला के पी लें रात को तो आपकी खांसी दूर हो जाएगी सुबह तक इंशाल्लाह। बीच में भी काफ़ी फ़र्क पड़ जाएगा। ये हम कर रहे थे पानी से इलाज। पानी से किस तरह चीज़ों का इलाज हो सकता है, जैसे मतली का हमने इलाज बताया। अगर आपको मतली हो तो पानी में नींबू का रस मिलाकर पी लें तो आपकी मतली दूर हो जाएगी। इसी तरह खांसी का हम बात कर रहे थे कि अगर आपको खांसी हो तो उसका ये इलाज है कि आप छोटी मक्खी का शहद पानी में मिला के पी लें, उससे खांसी दूर हो जाएगी। इस तरह बाकी भी इलाज हम पानी की मदद से, पानी के साथ किन किन चीज़ों को डाल के पिया जाए तो आराम आएगा, तो वो इंशाल्लाह सब डिस्कस करेंगे हम। थैंक यू।